भाई यार किसी के ऊपर वीडियो नहीं बनाई यार, काई के ऊपर वीडियो बनाऊं। ये धूप लगा दिया। क्वांटम फिजिक्स, अबे उसको मैं अच्छे से बनाऊंगा यार, उसमें टाइम लगेगा 2-3 दिन, अच्छे से शूट करके बनाऊंगा मैं उसको। वीडियो जल्दी भी बनानी है और अच्छा कंटेंट भी देना है। सिंपल क्वेश्चन सोच जो दिमाग लोगों ने कभी सोचा नहीं हो। ये तो अभी तेरे को छींक है ये ना, उसके ऊपर बना ले। भाई छींक के ऊपर वीडियो, क्या आइडिया दे यार भैया। दुनिया में टोटल 70 से 35% ऐसे लोग हैं जिनको धूप को देख के छींक आती है। तो धूप को देख के छींक आती क्यों है, इससे जानने के लिए हमको पहले ये जानना पड़ेगा कि हमको छींक क्यों आती है। छींक हमको इसलिए आती है जब हमारे नाक में कोई सा पार्टिकल फंस जाता है, तो फिर हमारा ब्रेन इसको एक सिग्नल भेजता है। हमारा नाक हमारे ब्रेन को एक सिग्नल भेजता है जिससे कि हमारी जो बॉडी है वो उस पार्टिकल को जोर से एयर प्रेशर की वजह से बाहर फेंक सके। बट जब आपको पता है कि जब हम धूप में जाते हैं, जो हमारा जो पीपल है वो डाइल्यूट हो जाता है, तो उसके डाइल्यूट होने के कारण जब ये जो एरिया रहता है जो उससे भी छींक आती है। बिकॉज एक ट्राइजेमिनल नर्व रहती है, इसके 3 ब्रांचेस रहते हैं, आई, नेवल कैविटी और जो। और ये जो यहाँ पे इस एरिया में क्राउड इतना ज़्यादा होता है कि जब हम धूप में जाते हैं वो पीपल को डाइल्यूट कराने के साथ साथ स्नीज भी दिला देता है, इससे कि हमको छींक भी आ जाती है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। और पहली बात तो सॉरी, ये वीडियो बहुत ज़्यादा छोटी थी, मेरे को पता है, क्योंकि मेरे पास कोई सा आइडिया नहीं था। तो मेरे को जो भी टॉपिक मिला मैंने उसके ऊपर वीडियो बना दी। पर मैं आगे आपके लिए बहुत सारी अच्छे टॉपिक मैं सोच रखी हूँ, उसके ऊपर वीडियोज़ बनाऊँगा इंटरेस्टिंग साइंस के ऊपर। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपको देखना हो तो। थैंक यू, बाय।